देखिए एक बारिश होते ही चंडीगढ़ की सड़कों का क्या हाल है। ये हाँ सॉरी चंडीगढ़ नहीं, जीरकपुर। ये पटियाला से जो जीरकपुर आ रही है रोड, देखिए पानी का प्रवाह देखिए, गाड़ियाँ तैर रही हैं। देखिए कितना पानी है। ये आप गाड़ियों की जगह बोटिंग शुरू करवा देनी चाहिए, जितना पानी इकट्ठा हो गया है। देखिए अभी तो मानसून की पहली बारिश में ये हाल है।